एक शांत पहाड़ी गांव में आरव नाम का एक लड़का रहता था। एक दिन जंगल में उसे एक चमकती हुई नीली चिड़िया मिली, जिसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। चिड़िया उसके पास आकर बोली, मैं जादुई हूँ, पर मेरी शक्ति घट रही है। आरव चौंक गया, पर उसने मदद का वादा किया। चिड़िया ने बताया कि उसकी शक्ति तभी लौटेगी जब कोई बिना स्वार्थ के उसकी रक्षा करेगा। आरव उसे अपने घर ले आया और कई दिनों तक उसकी देखभाल की। धीरे धीरे चिड़िया फिर चमकने लगी। जाते समय उसने आरव को आशीर्वाद दिया और उसके जीवन में खुशियां बरसने लगी।